दुनिया में इन 3 चीजों का कोई मतलब नहीं है। मोदी जी के मन की बात की झूठी पट्टी का, सुपरमैन की चड्डी का, आजकल के चुम्मा चुम्मियों के प्यार का। अब इस थूक की पिचकारी को ही देख लो। मेरे से कितनी मोहब्बत करती हो? जितना रणवीर सिंह अपने कुत्ते से प्यार करता है। बस करो ना, क्या अगर मैं नहीं, अगर बेटा अब क्या पूरी बातें बता दूं। अगर मैं मर गया, इन्हीं मखमली आशकों की वजह से जिनसे ज्यादा कैन तम्बाकू की दुकान चलती है। और लड़कियों की पसंद को हो क्या गया है यार, कभी मोटू, कभी पतलू, कभी कालू, और अबे लहसुन के बीच में फंसा हुआ सड़ा आलू। नहीं, अंधभक्ति तो आजकल के बीजेपी के गोबर भक्तों में नहीं है, जितना ही चुलबुले प्यार में हो गए हैं। खैर, इस प्यार नामक चूतियापा के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? इसके लिए कमेंट सेक्शन पूरा खाली डला है, अपनी राय जरूर दें।